मछली करूं? मछली की आवाज़ कैसे होती है पहले मैं ये बताओ। मछली की आवाज़ कैसे होती है? इधर देखो, देखो तो सही, मछली की आवाज़ कैसे होती है? मछली की आवाज़ कैसे होती है? मछली क्या करूं? अच्छा दिखाओ कौन सी मछली करनी है, दिखाओ कौन सी वाली मछली की आवाज़ चाहिए। इस मछली की आवाज़ चाहिए। मछली की आवाज़ कभी सुनी है? नहीं नहीं, गुस्सा ना करो, ये बताओ मछली की आवाज़ कभी सुनी है? मछली की आवाज़ कभी सुनी है?